गुड मॉर्णिंग बच्चों आज हम सीखेंगे निम्निके समानार्थी शब्द लिखें समानार्थी का मतलब होता है समान अर्थ वाले जैसे मूड, मूड को हम सिर भी कह सकते हैं पीलवान, हाथी की सेवा करने वाला, हाथी की सवारी करने वाला यानि की महावत, हाथी की सवारी भी करवाता है वो परवत, परवत को हम पहाड भी कह सकते हैं पगड, सर पे बादने वाला साफा, यानि की पगड़ी थुल्थुली, यानि की मोटी, ठीक है पुत्र, पुत्र को हम बेटा भी कहते हैं माता को हम मा भी कहते हैं पिता को जनक ये भी समानार्थी शब्द है और मित्र को सखा भी कहते हैं और भाई को भाता भी कहते हैं तो बच्चों ये सभी समानार्थी शब्द हैं ठीक है आप इनको याद कीजिएगा ओके